बेस्ट वॉच अंडर 2000 रुपीज़। सो गाइस, ये वीडियो को बिल्कुल आखिरी तक देखना, काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को हेल्प मिल जाएगी। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं नॉइस कलरफिट कैलिबर वर्सेस डीजो वॉच 2। मैं इसका डिटेल कंपैरिजन करने वाला हूँ, सारी बातें बताने वाला हूँ क्योंकि आप लोग को कौन सा वॉच यहाँ पे 2000 या फिर 2500 रुपये के अंडर में लेना चाहिए। सो गाइस, सबसे पहले इसके बिल्ड और डिजाइन के बारे में बात की जाए तो डीजो में मेटालिक फ्रेम देखने को मिलता है और यहाँ पे कर्व डिस्प्ले आप लोगों को देखने को मिल जाती है और यहाँ पे नॉइस कैलिबर में आप लोग को फ्लैट एजेस देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पे प्लास्टिक बॉडी देखने को मिलता है। और प्लास्टिक बॉडी होने के कारण काफी ज्यादा ये लाइट वेट रहता है और ये थोड़ा सा भारी हो जाता है। और यहाँ पे मैं अगर कंफर्टेबिलिटी की बात करूँ तो मुझे ज्यादा कॉम्पैक्ट लगा ये नॉइस कलरफिट कैलिबर। डीजो वॉच 2 भी काफी सही है, काफी छोटा सा है और नॉइस कलरफिट कैलिबर काफी ज्यादा कॉम्पैक्ट लगा मुझे। सो गाइस, यहाँ पे डिजाइन वाले की बात करूँ तो डिजाइन पर्सनल प्रेफरेंस रहता है। अगर आप लोग को फ्लैट एजेस चाहिए तो आप लोग डेफिनेटली नॉइस को जा सकते हो। अगर आप लोग को कर्व डिस्प्ले चाहिए तो आप लोग डीजो की तरफ जाना। आईपी रेटिंग की बात करूँ तो आप लोग को डीजो में 5 ATM वाटर रेजिस्टेंस देखने को मिल जाता है। वहीं पे आप लोग को नॉइस कैलिबर में आप लोग को IP68 देखने को मिलता है। अगर 5 ATM होता तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। तो इस मामले में डीजो आगे रहता है ज़रूर से, क्योंकि इसमें आप लोग 5 ATM वाटर रेजिस्टेंस देखने को मिल जाता है। इसको पहन के आप लोग स्विमिंग वगैरह कर सकते हो और इसको पहन के आप लोग नॉर्मल शावर वगैरह ले सकते हो और डेफिनेटली थोड़ा बहुत अगर पानी में भीग जाए तो कुछ दिक्कतें नहीं आएंगी इसमें। और 1.5 मीटर तक इसको आप लोग पानी के डेप्थ में ले जा सकते हो और इसको आप लोग डेफिनेटली स्विमिंग के दौरान भी यूज़ कर सकते हो। सो गाइस, यहाँ पे मैं डिस्प्ले की बात करूँ तो दोनों में ही आप लोग को 1.69 इंचेस के यहाँ पे डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। रेजोल्यूशन की बात करें तो दोनों में ही सेम देखने को मिलता है। 240 × 280 पिक्सल पर इंच का यहाँ पे रेजोल्यूशन देखने को मिल जाता है। जो नॉइस कैलिबर में जो डिस्प्ले है मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। फ्लैट एजेस है बट यहाँ पे जो नीचे की तरफ जो चिन्ह है वो मुझे थोड़ा सा यहाँ पे मोटा सा लगा। बट यहाँ पे जो डीजो वॉच है ना, इसका जो बेजल्स है वो बिल्कुल सिमेट्री के साथ लगते हैं। लाइक चारों तरफ सेम बेजल्स देखने को मिलते हैं बट यहाँ पे जो बेजल है चीन की तरफ थोड़ा सा ज़्यादा मोटा लगता है। तो इस मामले में मुझे डीजो थोड़ा सा ज़्यादा बेटर लगा। एंड गाइस, ब्राइटनेस लेवल की बात करूँ, हालांकि यहाँ पे आप लोगों को डीजो वॉच 2 में 600 निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है बट स्लाइटली मुझे नॉइस कैलिबर का जो ब्राइटनेस है वो ज़्यादा लगा डीजो वॉच 2 से। तो ब्राइटनेस के मामले में मैं कहना चाहूँगा यहाँ पे जो नॉइस कलरफिट कैलिबर है वो आगे रहता है कहीं ना कहीं। लाइक यहाँ पे एकदम सनलाइट आप लोग के वॉच पे पड़ता है तो डेफिनेटली थोड़ी बहुत दिक्कतें हो सकती है दोनों में ही। बट यहाँ पे स्लाइटली जो डीजो का जो ब्राइटनेस लेवल है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा कम लगा 600 निट्स होने के बावजूद। बट यहाँ पे नॉइस कैलिबर काफी ज्यादा ब्राइट लगता है। साथ ही साथ यहाँ पे गाइस रेस टू वेक की बात करें तो यहाँ पे अगेन नॉइस कैलिबर का जो रेस टू वेक है थोड़ा सा मुझे ज्यादा फास्ट लगा इन कंपैरिजन टू डीजो वॉच 2। गाइस, यहाँ पे SPO2 की बात करें तो दोनों में ही आप लोगों को SPO2 देखने को मिल जाता है। डेडिकेटेड सेंसर्स देखने को मिलता है दोनों में। बट यहाँ पे जो नॉइस कैलिबर वॉच है इसमें आप लोग को जो SPO2 लेवल की जो डिटेल है काफी ज्यादा एक्यूरेट देखने को मिलते हैं। 1 से 2% का यहाँ पे आप लोग डिफरेंस देखने को मिलता है। और यहाँ पे जो डीजो है इसमें आप लोग को 5 से 6% का डिफरेंस देखने को मिलता है SPO2 का। अगर आप लोग यहाँ पे मेडिकल ग्रेड इक्विपमेंट से यूज करते हो, कंपेयर करते हो तो यहाँ पे कहीं ना कहीं नॉइस कैलिबर आगे रहता है SPO2 के मामले में। वहीं पे मैं हार्ट रेट की बात करूँ तो दोनों में ही बिल्कुल सिमिलर रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं। काफी कन्वीनियंट सा रिजल्ट्स देखने को मिलता है। इसमें भी अगर 99 आ रहा है तो इसमें भी 99 ही देखने को मिलता है हार्ट बीट। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इस मामले में दोनों बिल्कुल इक्वल देखने को मिलता है। साथ ही साथ यहाँ पे आप लोगों को कुछ एडिशनल फीचर्स देखने को मिल जाता है। लाइक यहाँ पे नॉइस कैलिबर में आप लोगों को बॉडी टेम्परेचर देखने को मिलता है और यहाँ पे स्ट्रेस मॉनिटरिंग का भी एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बट वहीं पे डीजो वॉच 2 में आप लोगों को कोई ऐसा अलग सा फीचर देखने को नहीं मिलता है। बॉडी टेम्परेचर वगैरह काफ़ी अच्छी तरीके से काम करता है। अगर मैं यहाँ पे थर्मोमीटर से कंपेयर करने की बात करूँ तो मैंने कंपेयर करके देखा है काफ़ी एक्यूरेट से यहाँ पे रिजल्ट्स देते हैं। स्लीप ट्रैकिंग की बात करना चाहूँगा तो स्लीप ट्रैकिंग काफ़ी ज़्यादा मुझे यहाँ पे दोनों में डिफरेंस देखने को मिले। इसका भी स्लीप ट्रैकिंग ओके सा लगा बट इसका जो स्लीप ट्रैकिंग है मुझे काफ़ी ज़्यादा बवाल लगा, क्योंकि इसमें आप लोग को REM देखने को मिलता है, रैपिड आई मूवमेंट देखने को मिलता है। इसमें ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता है। बट यहाँ पे जो स्लीप ट्रैकिंग है काफ़ी ज़्यादा नॉइस कैलिबर का एक्यूरेट आप लोग देखने को मिलता है। लाइक यहाँ पे मैं 1 बजे सोया था रात में और मैं सुबह 6 बजे उठ रहा था तो यहाँ पे 5 घंटे का डेटा वगैरह दिखा रहा था बट इसमें 3 घंटे का दिखा रहा था। मतलब इसमें कुछ टाइम मिस कर जाता है, हो सकता है। बट जो स्लीप ट्रैकिंग है मुझे काफ़ी ज़्यादा नॉइस कैलिबर की पसंद आई। काफ़ी ज़्यादा आप लोग को डिटेल तरीके से ऐप में आप लोग को देखने को मिल जाता है। हालांकि डीजो वॉच की जो ऐप है उसमें भी आप लोग को डिटेल तरीके से स्लीप ट्रैकिंग का डेटा देखने को मिलेगा। यूआई की बात करें तो डीजो वॉच 2 का जो यूआई है बिल्कुल मिनिमलिस्टिक टाइप का यहाँ पे लुक प्रोवाइड करता है और यहाँ पे जो नॉइस का यूआई है बिल्कुल ऑर्गेनाइज तरीके से यहाँ पे आप लोग देखने को मिलता है। डीजो वॉच 2 थोड़ा सा मॉडर्न टाइप का लगता है यूआई, इसका यूआई थोड़ा सा ओल्डिश टाइप का लगता है। बट यहाँ पे जो यूआई है काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है और हल्के फुल्के एनिमेशन यहाँ पे मिसिंग है।
बट ऑर्गेनाइज तरीके से काफ़ी यहाँ पे रखा गया है इसके यूआई को। एंड गाइस अब बात करते हैं इसके कुछ मेन हाईलाइटिंग फीचर्स के बारे में। लाइक यहाँ पे स्पोर्ट्स मोड की बात करूँ तो यहाँ पे आप लोगों को Dizo Watch 2 में 15 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलते हैं और यहाँ पे 60 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा बड़े नंबर्स है। आई डोंट थिंक कि 2000 के अंदर कोई भी स्मार्ट वॉच अभी तक है जिसमें 60 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिलते हैं। लाइक ये पहला स्मार्ट वॉच है जिसमें 60 स्पोर्ट्स मोड देखने को आप लोगों को मिल रहे हैं 2000 के अंदर। एक्यूरेसी की बात करें तो दोनों में काफ़ी हद तक सिमिलर रिजल्ट्स आ रहे थे जो फिटनेस ट्रैकिंग है उसके मामले में, बट यहाँ पे आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे फिटनेस ट्रैकिंग के ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। यहाँ पे म्यूजिक कंट्रोल का फीचर दोनों में ही आप लोगों को देखने को मिलता है। लाइक दोनों में से ही आप लोग वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हो, गाने को फॉरवर्ड बैकवर्ड कर सकते हो। एंड गाइस अब बात करते हैं इसके कुछ मेन हाईलाइटिंग फीचर्स के बारे में, जो कि है नॉइस क्लेम करता है इसमें 15 दिन का बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा, और Dizo क्लेम करता है इसमें आप लोग 10 दिन का बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा मैटर करती है बैटरी लाइफ। क्योंकि अगर आप लोग वॉच को डेली चार्ज नहीं करने वाले तो मेरे हिसाब से मेरे टेस्टिंग यूजेज के अकॉर्डिंग एक्सट्रीम कंडीशन में यूज़ करते हो नॉइस को तो इसमें आप लोग को 4 से 5 दिन का बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा, और नॉर्मल मॉडरेट यूजेज में आप लोग को 7 से 8 दिन का बैकअप मिलेगा। और इसमें भी बैटरी बैकअप काफ़ी हद तक सिमिलर देखने को मिलेगा, इसमें 3 से 4 दिन का बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा हार्डकोर यूजेज में, और नॉर्मल यूजेज में 5 से 6 दिन का बैटरी बैकअप मिलेगा। तो ज़्यादा बड़ी डील नहीं है, दोनों में ही काफ़ी सिमिलर से यहाँ पे आप लोग को बैटरी बैकअप देखने को मिल जाते हैं। सो गाइस यहाँ पे मैं कंक्लूजन की बात करना चाहूँगा, तो दोनों में से कौन सा वॉच आप लोग को लेना चाहिए? क्या आप लोग को Dizo की तरफ जाना चाहिए 2500 रुपये में, या फिर आप लोग को नॉइस कैलिबर की तरफ जाना चाहिए 2000 रुपये के अंदर? तो डेफिनेटली दोनों में 500 रुपये का प्राइस गैप आप लोग देखने को मिलता है। अगर आप लोग को अभी नॉइस कैलिबर 2000 के अंदर मिल रहा है ना, तो मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा 2000 में डेफिनेटली इसको आप लोग कंसिडर कर सकते हो। इसको आप लोग थोड़ा सा इग्नोर कर दो क्योंकि इसका प्राइस हालांकि थोड़ा सा बढ़ चुका है 500 रुपये, और 3000 में तो डेफिनेटली इसको मत लेना बिल्कुल भी Dizo Watch 2 को, आप लोग नॉइस की तरफ ही जाना। अगर आप लोग को मेटल बिल्ड चाहिए और आप लोग को स्विमिंग वगैरह करना है तो डेफिनेटली आप लोग Dizo की तरफ ही जाना। और अगर आप लोग को एक कॉम्पैक्ट सा हल्का फुल्का वॉच चाहिए जो कि काफ़ी अच्छे लुक्स के साथ आए, फ्लैट एजेस हो जाए और ट्रैकिंग वगैरह काफ़ी अच्छी तरीके से आप लोग देखने को मिले, तो डेफिनेटली आप लोग नॉइस को कंसिडर कर सकते हो। सो गाइस इस वाली वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर से इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, और अगर ये वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगी हो ना तो चैनल को डेफिनेटली यार सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन प्रेस करना। हम लोग के बस अभी 400 ही सब्सक्राइबर हुए, तो आई गेस कि कुछ दिनों में 1000 सब्सक्राइबर का टारगेट लेके हम लोग चल रहे हैं, तो वो भी पूरा कर दो जल्दी से। और इसी तरह के और भी कंटेंट देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना, ताकि इन फ्यूचर मैं जो भी वीडियोस अपलोड करूँ सबसे पहले आप लोगों की तरफ जाए। तो अभी के लिए इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं आप सभी से नए वीडियो में जल्दी।